सभी दोस्तों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों, आज हम किसी खास टॉपिक के ऊपर बात नहीं करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं एक ऐसे महापुरुष के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। तो उनका नाम है लक्ष्मण मिश्रा जी। वो उड़ीसा में काफ़ी परिचित आदमी हैं। वो पुलिस में सुपरिटेंडेंट भी 11 साल उड़ीसा में थे, और वो जब रिटायरमेंट लिए, उनका रुचि आयुर्वेद के ऊपर था, तो उन्होंने फिर आयुर्वेद में काफ़ी अध्ययन किए। करने के बाद उन्होंने काफ़ी लोगों को ठीक किया ये आयुर्वेद के माध्यम से। तो उनका जो सोचना था आयुर्वेद के ऊपर, उनका रुचि जो मेन था, जो एलोपैथिक ट्रीटमेंट है वो काफ़ी महंगा है। जो आम जनता है, सभी लोग उसको अफोर्ड नहीं कर पाते। छोटे मोटे बीमारी अलग बात है, लेकिन जब बड़े बड़े कैंसर हो गया, किसी का किडनी फेल्योर, हार्ट सर्जरी वगैरह जो होता है, वो काफ़ी महंगा चीज़ है। तो उसके लिए क्या है, काफ़ी बड़ा अमाउंट लग जाता है। तो इस वजह से उन्होंने क्या किया, आयुर्वेद के ऊपर काफ़ी अध्ययन किए। करने के बाद उन्होंने जो जो चिकित्सा किया, जो जो दवाई दिया लोगों को, उन्होंने 2 किताब आपने निकाला। वैसे मेरे पास तो काफ़ी सारी किताबें, पुराने किताब, बहुत पुराने किताब, 50 साल से ऊपर किताबें हैं मेरे पास। लेकिन ये भी उनका एक किताब जो नायाब किताब है। तो इन्होंने क्या किया, जो भी उन्होंने ट्रीटमेंट किया काफ़ी सारे, तो उन्होंने काफ़ी सारा इसमें लिखा, उन्होंने अपना बुक निकाला। तो इसमें से फिर हमने क्या किया, जैसे हर एक बीमारी का उन्होंने क्या है, एक बीमारी का तो ऐसा नहीं कि एक ही ट्रीटमेंट लिखा है। इसमें एक एक बीमारी का कहीं 10-10, 15-15 दवाई उन्होंने लिखा। तो इसमें से फिर हमने क्या किया, ज़्यादातर लोगों को, जो लोग जिस किसी बीमारी से परेशान है, फिर हम लोग उनको क्या किए, वो दवाई दिए। देने के बाद 8-10 दवाई है, हमने उनको दिया। फिर उसमें से जो दवाई कामयाब साबित हुआ, फिर उस दवाई को हम आपके सामने पेश करते हैं कि ये दवाई से आप यूज़ कीजिए, आप जल्दी राहत मिल जाएगा। हम आपको ये चीज़ बताते हैं। तो आज हम एक आम बीमारी जो है, आजकल अभी क्या है, बेमौसम बारिश हो रहा है, तो इसमें क्या है, सर्दी खांसी नज़ला ये चलता रहता है। तो उसके लिए क्या है, फिर हम वही केमिकल वाला दवाई लाते हैं, और वो जल्दी भी ठीक नहीं होता। सबसे बड़ी चीज़ है, खा लिया चलो 1-2 दिन, वो जल्दी भी ठीक भी नहीं होता, और फालतू का केमिकल अंदर डाल के कोई फ़ायदा भी है नहीं। तो उसके लिए बहुत ही आम उपचार हमारे पास है, और वो भी घर में है, रसोई में पड़ा है, और हम 1-2 दिन में बढ़िया से ठीक भी हो जाते हैं। उसमें कोई टेंशन वाली बात भी नहीं है। तो ये जो सर्दी खांसी नज़ला है, उसके लिए बढ़िया सा चिकित्सा मैं आपको बता रहा हूँ। 2-3 बताऊँगा आपको, आप नोट कीजिए। आप कभी भी किसी को घर में होता, तो ये अगर छोटे जो बच्चे हो गए या बुजुर्ग हो गए, कोई भी हो, अगर ये चीज़ करेंगे तो आसानी से उनका ये बीमारी ठीक हो जाएगा। तो वो चिकित्सा क्या है, पहला क्या है, आपके घर में हनी होगा, शहद जो बोलते हैं। शहद 1 चम्मच आपने ले लिया, और 1 चम्मच आपने ले लिया क्या, तुलसी जो है, तुलसी, वो भी वो काली वाली जो तुलसी, वो उसका जो पत्ता है वो अच्छा रहता है। काली वाली तुलसी का पत्ता का रस 1 चम्मच, और 1 चम्मच आपने ले लिया क्या, हनी का 1 चम्मच। तो दोनों मिला के बढ़िया से उसको फेंट लेना, फिर उसको पी लेना। ऐसे दिन में 2-3 बार आप चाट लेंगे, तो देखना 1-2 दिन में आपका सर्दी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और दूसरा क्या है, दूसरा है अदरक। घर में होगा, अदरक रस निकाल लेना 1 चम्मच, और 1 चम्मच आप ले लेना क्या, हनी ले लेना है। तो इन दोनों को अच्छे से मिला के वो भी 2-3 बार आप चाट लेंगे, तो आपका सर्दी खांसी, जो गले में खराश वगैरह रहता है, वो भी बढ़िया हो जाएगा। तीसरा एक और बढ़िया मैं बताता हूँ। आप क्या करना है, इनको भी लेते रहना साथ में। क्या करना, जैसे आप रात को सोते समय आप क्या करना, जो देसी गाय का घी आता है, बिल्कुल प्योर देसी गाय का घी 1 चम्मच ले लेना। और जो हम एक पत्थर ले लेना, जो जैसे चंदन वगैरह लकड़ी हम घिसते हैं, वैसे पत्थर ले लेना आप एक। और एक जायफल होता है, मैं इसमें फ़ोटो भी डाल दूंगा जायफल का। तो जायफल जो होता है, तो जायफल ले लेना एक, और जो पत्थर के ऊपर घी डालना, और उस जायफल को अच्छे से रगड़ना, उसके ऊपर अच्छे से रगड़ के पेस्ट बनाना, मोटा सा बढ़िया से पेस्ट बनाना, रगड़ के। काफ़ी मजबूत रहता है जायफल,
तो उसको अच्छे से घिस के उसका बढ़िया पेस्ट बनाना। उसके बाद आपने क्या करना है, सोते समय आप क्या लेट जाना है और किसी को बोलना, जो रीढ़ का हड्डी है हमारा, ये ऊपर से लेके नीचे तक, यहाँ तक उसको बढ़िया से उसके ऊपर मालिश करेंगे। धीरे धीरे बढ़िया से थोड़ा मालिश करने के लिए बोलना है उसको। तो मालिश करेंगे तो आप देखना सवेरे उठते ही आपका बिल्कुल, जैसे शरीर में अगर दर्द वगैरह भी होगा और सर्दी खांसी वगैरह, ये बिल्कुल छूमंतर हो जाए। 1-2 बार करेंगे, अगर एक बार ठीक नहीं हुआ दोबारा कर लेना, आप बढ़िया हो जाएगा। तो देखिए ये ऐसे छोटे छोटे नुस्खे हैं, लेकिन ये जो नुस्खे हैं असरदार नुस्खा है। ऐसा नहीं है कि ये ऐसे ही बोल दिया किसी को बगैर सोचे समझे बता दिया, ऐसा नहीं, ये असरदार नुस्खा है। आप इसको घर में कीजिए, आपको फ़ायदा 100% मिलेगा। तो दोस्तों ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना, और घर में रहे, स्वस्थ रहे। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।